मैं आपको ट्रैक्टर में एक ऐसा गेम के बारे में बताऊंगा जिसको खेल के आपको बहुत मजा आता है। मैं आपको 4 ऐसे ट्रैक्टर के बारे में बताऊंगा जो आपने कभी खेले नहीं होंगे। पहला है FS14, FS16, FS18, FS20। इसको आप डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद इसको खेलना। आपका जो पूरा फार्मिंग है, फार्मिंग में जो भी इक्विपमेंट लगता है जैसे थ्रेसर, चारा बनाने की मशीन, कमांडर, ट्रैक्टर, ट्रॉली, बुआई करने की मशीन, एवरीथिंग आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। चलो फटाक से डाउनलोड करते हैं।